तो दोस्तों, राजस्थान के 33 ज़िलों के बारे में मैं आपको वीडियो बना के बताऊंगा कि इन ज़िलों में ख़ास क्या विशेषताएं हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो की शुरुआत कोटा शहर से करते हैं। कोटा शहर का क्षेत्रफल 12,436 किलोमीटर है। इसके अलावा दोस्तों, राजस्थान में जब 2001 में जनगणना हुई थी तब इस शहर की जनसंख्या 15,38,000 से ज़्यादा बताई गई थी। दोस्तों, इसके अलावा आपको बताना चाहेंगे कि कोटा शहर भारत के राजस्थान प्रदेश में आता है। राजस्थान का एक ज़िला है। कोटा को शिक्षण नगरी भी कहा जाता है। यहाँ हर साल लगभग 3 लाख से ज़्यादा बच्चे IIT, मेडिकल और अन्य कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आते हैं। विशेषकर जो टीचर वगैरह हैं, इनके लिए भी यहाँ पे अनेक स्टूडेंट आते हैं। यह चंबल नदी के किनारे बसा हुआ एक खूबसूरत शहर है। यहाँ कई प्रकार के कारखाने हैं, जिनमें रसायन और प्रौद्योगिकी संबंधित प्रमुख कारखाने हैं, जिनके द्वारा लोगों को रोज़गार मिल जाता है। ये कई प्रमुख शहरों से रेल मार्ग और सड़क मार्ग से जुड़ा हुआ है। अगर ईमानदारी की बात की जाए तो ये भारत के टॉप 10 शहरों में शुमार हो चुका है। आपको पता होगा 2015 में पुलिसकर्मी कमलेश बिश्नोई को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रपति भवन में सम्मानित किया था। अगर भौगोलिक दृष्टि से बात की जाए तो कोटा शहर चंबल नदी के किनारे राजस्थान के दक्षिणी प्रांत में स्थित है। अगर आर्थिक दृष्टि से बात की जाए तो कोटा जो शहर है वो शिक्षा पर निर्भर है। और दोस्तों, इसके अलावा यहाँ पे कई सारे पर्यटन स्थल हैं। शिव मंदिर है, चंबल गार्डन है, अनेक पर्यटन स्थल हैं। आने वाले समय में मैं उनके लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों, अगर कोटा का ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगला जिला बूंदी लेके, तब तक के लिए जय हिंद।